हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और अभी हम जा रहे हैं गांव बिहार। ये देखिए इसको किस तरह से खेल रही है और बदमाश भी कर रही है। और अभी हम फोन पे बात कर रहे हैं। मॉम है मेरी। ऐ ऐ बेटा, बस आप कंटिन्यू इसकी मस्ती देखो किस तरह से करती है, किस तरह से रोएगी गाएगी। अभी पूरे रास्ते में देखना है। लड़की बेटू, रोटी खा लो। नहीं, कितना सेकेंड? 1 मिनट। अच्छा, पता नहीं। लड्डू रोटी खा लो। चाय गरम। लड्डू लड्डू नहीं, अभी बोल, अब झड़ जाएगा खाएंगे तो। इस बार खत्म हो जाएगा। है फैमिली, तो अभी हम लोग लंच करके मिलते हैं। बंद करो। लड्डू लड्डू, मम्मी 1 बजे फोन करो बेटा, कॉलिंग वॉइस बात करना है 1 बजे। हाँ, मैं 1 बजे फोन बात करना, लड्डू से बात करना है 1 बजे। अभी बात नहीं हो पाएगा ना। लड्डू लड्डू ऐसे जैसे यहाँ काम कली ना 4-5 जगह, तो जैसे हमारे हिसाब अभी मिल ना धावल भाई दिल ना सुप्रीम वाला दिल ना डिगोन। नहीं मम्मी ले लेंगे। बटला हाँ, ले दे रोटिया हो। बांदर बेटा, बांदर बेटा। दीदी हंसती है तो ये भी हंसा। लड्डू लड्डू बेटा, लड्डू है बेटू, बेटू बेटा बांदर हुई। लड्डू है फैमिली, अभी हम गांव की ओर आ चुके हैं। अभी मैं अपने मायके से निकल रही हूँ। अपने मायके के रोड पे आ चुकी हूँ। बस यहाँ से जाने में कुछ आधे घंटे लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो मेरे लड्डू को देखो। अभी हम घर जाके आपसे मिलते हैं। मूड बहुत ख़राब है, अखी नाइट शो है, नहीं है, पूरी नाइट जगे हुए थे, इसकी वजह से। ये तो गोद में सो लेती हैं। ये देखिए फैमिली, गांव का नज़ारा दूर दूर तक देखिए।